अगर आपकी खांसी ठीक नहीं हो रही, काफ़ी तरह की दवाएं यूज़ कर चुके हैं, फिर भी खांसी आती रहती है, तो आपको आना है डॉक्टर महाजन चेस्ट क्लिनिक। यहाँ हम एक कफ क्लिनिक का कंसेप्ट रखते हैं, दैट इज़ कॉल्ड कि सिर्फ खांसी की इवेल्युएशन, खांसी की जड़ तक जाके उसका कारण ढूंढ के उसको ट्रीट करना है। मान लीजिए आपको खांसी है, तो हमें ये जानना पड़ेगा स्पायरोमेट्री टेस्ट द्वारा कि दमा या सीओपीडी तो नहीं है। और जो लोग स्पायरोमेट्री नहीं कर सकते बिकॉज उसमें जोर लगता है, उनके लिए है ऑस्सिलोमेट्री, FOT। दैट मीन्स नॉर्मल सांस लेने से भी आपको ये पता लग सकता है कि आपको अस्थमा है या COPD है। और खांसी की दवा कितनी देर के लिए देनी है, क्या खांसी की ओरिजिन लंग्स के अंदर है या नहीं है, उसके लिए एक टेस्ट है, दैट इज कॉल्ड फेनो टेस्ट। फेनो टेस्ट इज वेरी इजी टू परफॉर्म। और ये तीनों मशीन, स्पायरोमेट्री, ऑस्सिलोमेट्री और फिनो, तो वन ऑफ इट्स ओन काइंड कफ क्लिनिक है डॉक्टर महाजन चेस्ट क्लिनिक। थैंक यू।